नंबर गियर पे कितनी स्पीड रहती है? 20 तक मैक्सिमम। सेकंड में 35 से 40 तक। और इसमें क्या क्या पॉइंट क्या क्या नजर आ रहा है हम लोग को? स्पीडोमीटर, हाँ वो हो गया। इधर हवा नजर आ रहा आपका है, गियर हो गया है, हवा नजर आ रहा गियर है, है, एयर प्रेशर। ओके, इधर बटन में क्या क्या है? इधर सब ड्राइविंग से रिलेटेड है, वाइपर है, लाइट है, पंखा है, एसी है। चलिए भी देखते हैं इसको। कितना शुरू हुआ है ये? ब्लू वाइल प्रेशर तभी दिख रहा था बैकग्राउंड में था। हाँ हाँ। ब्लू वाइल प्रेशर है, इंजन आरपीएम। तो ये इंजन आरपीएम है। लेफ्ट साइड वाला क्या है? प्रेशर है सर, ब्लू वाइल का प्रेशर है। राइट साइड में टेम्परेचर है। लो भाई। आगे भी बचता है, पीछे ही बचता है ये दोनों।